इधर आ, इधर आ, इधर आ, तेरे को आज हेड के सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। ये देख, ये हेड है, डेस्टिनी 125 का हेड है। और इसके ऊपर अपन ये वाल बैठाते हैं ना, वाल के ऊपर जो स्प्रिंग वगैरह बैठाते हैं, तो अपन को बहुत दिक्कत होता है। तो इसको बैठाने का एक ऐसा देसी जुगाड़ बताने वाला हूँ जिसे आप इजीली बैठा सकते हो। ये देख सकते हो, ये मेरा प्लग पाना है। प्लग पाना के ऊपर ये टेप आता है, टेप इसको अपन प्रॉपर लगा लेना है। कुछ इस टाइप से लगा के मैंने रख रखा है, इस टाइप से लगा लेना है। आप वाल सील बैठाएंगे और इसको बैठा के दिखाता हूँ कितना इजीली बैठ जाता है। देखो, पहले ये वाल सील है, वाल सील पे ऑयल कर लेना थोड़ा सा। ये देख सकते हो, वाल सील लग चुका है। इसी टाइप से दूसरा बैठा मैंने। अब इसकी स्प्रिंग ले लेंगे। ये देख सकते हो, ये दोनों स्प्रिंग है। स्प्रिंग बोले को साफ कर देता हूँ मैं, और इसके ऊपर ऐसे लगाना है। पहले एक एक बैठाएंगे अपन। ब्लॉक कर इस ये दोनों नट है और इसके अंदर लॉक रखा हुआ है। दो इसके अंदर वापस डाल देते हैं। ये देखिए, लॉक लग गया। बड़े प्यार से बैठ जाएगा इस पर, देख रहे हो आप। ये ले लिया अपन ने और इस टाइप से पुश कर दो। वैसे बहुत ही प्यार से बैठ गया है ये टेप से, इससे प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगा। अब इसी टाइप से ऊपर ने दूसरा वाशर इसमें बैठा लेना है लॉक, और ये स्प्रिंग लगानी है, वाल लगा लेते हैं। इस तरीके से बैठाते हो तो आपको इजीली बैठ जाएगा। अपन कितने दिन बाद बहुत फुफून उठाना पड़ता है, मतलब बैठती रहती नहीं है, अपन को बहुत टाइट जाता है। ये टेप लगा लेनी है और आराम से बैठ जाएगा। ये देख सकते हो। और ये देसी जुगाड़ आपको कैसा लगा कमेंट करके बता दो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।